हे गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। फिर से एक नए ब्लॉग में स्वागत है। आज हम फिर ड्यूटी के लिए निकलेंगे, लेकिन बाहर देख सकते हो कोहा ही कोहा है, कुछ नहीं दिख रहा होगा आप लोगों को। ठीक है गाइस, निकलते हैं। अभी सुबह के 9:30 के लमसम हो चुका है। बाल तो है नहीं, जो हेयर स्टाइल देखो टीकी है ऊपर, वो तो पता ही। ठीक है गाइस, मिलते हैं आगे, मिलते हैं आगे।